अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो यार आज मैं आप लोगों को उस जगह ले जाने वाला हूँ जहाँ हमने दूसरा खुटा बनाना है। तो चलिए उस जगह पर चलते हैं और आपको जगह दिखाते हैं। तो ये मैं वहाँ पर पहुँच चुका हूँ। तो यार ये वो जगह है जहाँ मैं खुटा बनाने की सोच रहा हूँ। आप दोस्तों ने अपने राय का इज़हार कमेंट सेक्शन में ज़रूर करना है कि खुटा हमें किस जगह पर बनाना चाहिए। टोटल मेरे पास 3 जगहें हैं। इसके अलावा भी एक जगह है जो मैं आपको अभी दिखाता हूँ। तो ये एक जगह है और एक जो आपको पहले दिखाई थी पिछले व्लॉग में वो एक जगह है। तो ये जो तीसरी जगह है वो मैं आपको जो है वो दिखाता हूँ। तो यार ये जो है वो हमारे पास तीसरी जगह है जहाँ पर मैं खुड्डा बनाने की सोच रहा हूँ। तो आप दोस्तों ने मुझे गाइड ज़रूर करना है कि अगर हमने फ्यूचर में अपने खुड्डे को एक्सटेंड करना हुआ तो किस जगह पर हमारा जो है वो खुड्डा बेहतर रहेगा। आप दोस्तों के कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। तो यार वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। शुक्रिया।